तो आज हम जा रहे हैं IKEA के बिगेस्ट स्टोर पे जो कि यूके में है। Can I just have these, please? Is that sauce on one? Right at the top. Okay, can you can do हेलो, अस्सलाम वालेकुम। और ये हम आज आए हैं IKEA के स्टोर पे। ये IKEA का बहुत बड़ा स्टोर है मिडलैंड्स में। और चेक करें, IKEA एक स्वीडिश ब्रांड है जो कि ये फर्नीचर करते हैं। और इनका फर्नीचर ऐसा होता है कि आप उसको खुद ही सेटअप कर सकते हैं घर जाके, और उसको ट्रांसफ़र करना बहुत इजी होता है। और ये देखिए, ये ब्रिटिश फ्लैग के साथ स्वीडिश फ्लैग भी लगा हुआ है और बिल्कुल एंट्रेंस के सामने। और गाड़ी पार्किंग में लगा ली है। पार्किंग बड़ी मुश्किल से मिलती है क्योंकि यहाँ पे लोगों के पास गाड़ियाँ बड़ी ज़्यादा। और इंग्लैंड की एक बड़ी अच्छी बात है कि सफाई बड़ी है यहाँ पे। चेक करें, इतनी सफाई है। लोग चीज़ें बाहर नहीं फेंकते, अपना गंद गाड़ी में ही रख लेते हैं, फिर लेटर ऑन कभी कोई डस्टबिन उनको मिले तो उसमें फेंक देते हैं। सो चलते हैं स्टोर के अंदर। ये ट्रॉली ली है और इसमें हमने बैग लगाया है। जस्ट लाइक दैट। IKEA के बारे में आपको बताते चलो तो IKEA यार फर्नीचर का बिगेस्ट ब्रांड है। पूरे यूरोप की और नॉर्दर्न अमेरिका, कनाडा की मार्केट को कैप्चर करता है। इन कंट्रीज़ में जहाँ भी आप चले जाएंगे, हर सिटी में आपको IKEA का स्टोर ज़रूर नज़र आएगा। बट ये इतना बड़ा स्टोर नहीं होगा, छोटे स्टोर भी होंगे, बट दिस इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट स्टोर इन UK। और ये हर चीज़ सेल करते हैं। आपको इनकी सेल्स के बारे में बताऊं तो पूरी दुनिया में इन्होंने, अगर आप कुछ लास्ट ईयर के स्टैट्स उठा के देखें तो इन्होंने बिलियंस में सेल्स की हुई है, लाइक 30 बिलियन 40 बिलियन डॉलर की। और ये 1 से 2 बिलियन डॉलर प्रॉफिट कमाते हैं। और ये कंपनी स्वीडिश कंपनी है जो कि इतना प्रॉफिट बनाती है, इतना पैसा कंट्रीज़ नहीं बनाती जितना ये बनाती है। तो इस स्टोर पे इन्होंने लिविंग एरिया के, बेडरूम्स के, किचन के आउटलेट्स बनाए हुए हैं। यानी कि उन्होंने डिज़ाइंस बनाए हुए हैं। आप ऐसे का जू का तू पिक कर सकते हैं। जिस तरह के ये एक लिविंग एरिया है, इन्होंने सेटअप किया हुआ है, आप ऐसे ही सेटअप कर सकते हैं। या कोई एक चीज़ आपको इसमें से चाहिए तो वो भी आप लेके जा सकते हैं। तो हर चीज़ की यहाँ पे हर चीज़ फॉर सेल है। जितनी भी चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं, इवन के कुशन भी फॉर सेल है। तो ये यहाँ पर फोटो फ्रेम्स भी फॉर सेल है। तो यू कैन टेक एनीथिंग। और इनकी मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स ऐसी हैं कि आपको खुद असेंबल कर सकते हैं। आपको असेंबल करने के लिए किसी और की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी मैकेनिक की या किसी भी प्रोफेशनल बंदे की। इनकी चीज़ें काफ़ी इजी होती है सेटअप करना। तो मैनुअल ये साथ आपको देते हैं और आप खुद इनकी चीज़ें फिक्स करके यूज़ कर सकते हैं। और देखिए कितनी डिफरेंट, बहुत ज़्यादा वैरायटी है इनके। बिगेस्ट स्टोर है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा वैरायटी है। वहाँ अगर छोटे छोटे स्टोर्स होते तो उधर इतनी वैरायटी नहीं होती, चंद चीज़ें होती हैं। सो ये देखिए पूरे के पूरे किचन का ये आउटलेट बनाया हुआ है जो कि काफ़ी खूबसूरत है। और ये इसमें डाइनिंग टेबल है, हर चीज़ जो किचन में यूज़ होती है। एंड देन यू कैन सी दिस इज़ वेरी ब्यूटीफुल बेडरूम। और बेडरूम को काफ़ी अच्छी तरीके से डेकोरेट किया गया है। और ये लिविंग एरिया तो ज़बरदस्त सेट किया गया है। Yeah, it's very nice. बहुत ज़्यादा अच्छे ideas IKEA देता है, different styles for different rooms. बल्कि एक रूम के like a bedroom के काफ़ी different तरीके डेकोर करने के उसको। और ये वॉशरूम डेकोर करने का, ये बेसिकली प्रोफेशनल डिज़ाइनर्स जो हैं ये उन्होंने किए हुए हैं डिज़ाइन। और आप कॉपी कर सकते हैं इसको, जू का तू कॉपी कर सकते हैं। तो ये ना सिर्फ प्रोडक्ट बेच रहे हैं बल्कि आपको डिज़ाइन भी बता रहे हैं कि हाउ टू डेकोरेट योर वॉशरूम, लिविंग रूम एंड ऑल ऑफ योर हाउस। So very can give you a very luxurious feeling अपने रूम्स को देकर, बट एक कॉस्ट इफेक्टिव, एक कॉस्ट यानी कि कॉस्ट अच्छा रख के। दिस इज़ द रूम फॉर द किड्स। तो इसको भी उन्होंने टॉयज से डेकोरेट किया हुआ है। And these toys are for sale as well. So here are some IKEA biscuits as well.
और IKEA वाले बिस्किट भी बना रहे हैं and I'm gonna try them. They're looking good. So we'll get one of these as well. तो यहाँ पर कैफ़े भी है, यहाँ पर स्वीडिश खाना मिलेगा। तो IKEA के हम कैफ़े में आ गए हैं, काफ़ी बड़ा कैफ़े है। स्वीडिश नहीं सिर्फ दूसरे इंग्लिश खाने भी मिलते हैं लाइक फिश एंड चिप्स जो मैं खाऊंगी। तो हम यहाँ पर लाइन में लगते हैं और ये ट्रॉली लेते हैं। आप सेल्फ सर्विस है, यहाँ पर कोई वेटर शेटर नहीं है भाई, क्योंकि स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में कल्चर ये है कि सेल्फ सर्विस का कल्चर है, वहाँ पर कोई वेटर शेटर नहीं होते। तो इवन कि इंग्लैंड में भी वेटर का कल्चर है। तो हम ज़रा अभी स्कैंडिनेवियन कल्चर को एंजॉय करने लगे। Can I just have peas, please? Is that sauce on one? Peas and tassels and one. There's another one here. Oh, I'm gonna put it in our tray. You may want to check the sauce. I'm gonna have it. I don't want anything from here. You want a drink? No, thank you. Okay. Okay, let's go. Move ahead. No, thank you. Nope. You like this? I think. Yes, I do, but no thanks. I'm fine. No, thank you. Oh, there's so much to pick from. Ooh, the chocolate muffins. My hand. Do you need your glass? Yeah, with the glass. What did you get? क्या लिए? Okay, can we refund Not for hot drinks now. You No, can only no. refill this. you have good lemonade, blackcurrant, sugar-free cola. Which one do you want? Lemonade. Please. One is I need. You're gonna go colourful. What's this blackcurrant? Oh, the blackcurrant. I want the blackcurrant. Can we swap? You can come again. 2, 3. So we're gonna enjoy our food. और ये जो IKEA का जो कैफे का environment is very good. और it's like a Swedish environment. यहाँ पर काफ़ी Swedish लोग भी आए हुए हैं और food is looking really nice. So I'm gonna enjoy my food. यहाँ पर अपने बर्तन जो है वो खुद ही आपको कलेक्ट करने पड़ते हैं ट्रे में. And Baby guy. and then chocolate goy cake was very nice. It was very good. आपको खाना कैसा लगा? मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा. वैसे ट्रेडिशनल फिश एंड चिप शॉप की बेहतर है. ये फिश इतनी कुछ खास नहीं थी. But it was okay. ठीक था. अब बुरा नहीं था पर वो Say bye. फिश एंड चिप्स इंग्लिश फिश एंड चिप्स की तरह नहीं थी. और ये यहाँ पर वॉशरूम का स्टफ़ है जो इन्होंने रखा हुआ है. वॉशरूम की हर चीज़ यहाँ पर पड़ी है जो भी यूज़ होती है. जिस तरह ये शावर के लिए शावर नेट्स एंड एवरीथिंग, ईच एंड एवरीथिंग. पर लोटा नहीं है, बस लोटे की कमी है यहाँ. इतना बड़ा ब्रांड बना लिया पर IKEA वालों एक लोटा भी इंट्रोड्यूस करवा दो येलो कलर का.
और फिर ब्लू आइकिया का लेबल लगाओ, क्या लेवल का लुट्टा होगा। So it was a really nice experience shopping over here, and I hope you will like the video. Like and subscribe, and do follow me and wait for my next video. I will make some more new videos, and I hope that you're gonna like them as well. Bye bye, have a nice day.